हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूँ निमी। आज की कहानी शुरू करने से पहले कल की पहेली और उसका जवाब बता देता हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दो ताकि रोजाना एक नई और मालूमाती वीडियो सबसे पहले देख सको। वो कौन सी चीज है जिसे हम छू नहीं सकते, उठा नहीं सकते, लेकिन अक्सर लोग उसे तोड़ देते हैं? पहेली का जवाब है वादा। एक जंगल में दो भेड़िए रहते थे। एक दफा इन दोनों में लड़ाई हो गई। दोनों झपट झपट कर एक दूसरे पर हमला करने लगे। कभी एक नीचे आ जाता, कभी दूसरा। लड़ते लड़ते दोनों लहूलुहान हो गए। इत्तेफाक से एक भेड़ का बच्चा भी उधर आ निकला। भेड़ियों को लड़ते देखकर वो उनके पास आया और कहने लगा, आप आपस में क्यों लड़ रहे हैं? अगर मेरी बात माने तो अब सुलह कर लें। लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं होता। फजूल लड़ाई से क्या फायदा? देखिए तो लड़ाई में आपका क्या हाल हो गया है। भेड़ के बच्चे की बात सुनकर भेड़ियों ने लड़ना बंद कर दिया और आपस में सुलह कर ली। गुस्सा उतरते ही भेड़िए कुछ खाने पीने की फिक्र करने लगे। देखा तो भेड़ का बच्चा सामने खड़ा था। दोनों लपक कर उस पर टूट पड़े और देखते ही देखते बेचारे को चट कर गए। बुरों के साथ नेकी करने का यही नतीजा होता है बच्चों। एक भेड़िया भेड़ के एक बच्चे को मुंह में दबाए जा रहा था। भेड़ का बच्चा रास्ते में कहने लगा, मैं जानता हूँ कि अब आप मुझे खाए बगैर नहीं छोड़ेंगे, मगर इससे पहले कि आप मुझे खाएं, मैं चाहता हूँ कि एक दफा आपका रस भरा गाना सुन लूं। सुना है आप बुलबुल से भी अच्छा गाते हैं, क्या मेहरबानी करके आप मुझे गाना सुनाएंगे? भेड़िया भेड़ के बच्चे की जुबान से अपनी तारीफ सुनकर फूल गया। कहने लगा, अच्छा, अगर तेरी यही ख्वाहिश है तो सुन। ये कहकर भेड़िया गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाने लगा। जब उसने अपनी हू बंद की तो भेड़ के बच्चे ने खुशामद से कहा, बस एक दफा और सुना दीजिए, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। भेड़िया खुश होकर फिर हू करने लगा। उसकी आवाज सुनकर गडरिया और कुत्ते दौड़ पड़े और भेड़िए को अपना गाना खत्म किए बगैर ही भागना पड़ा। गडरिया भेड़ के बच्चे को उठाकर फिर गले में ले आया। इस तरह भेड़ के बच्चे ने अपनी जान बचा ली। इस भेड़िए की तरह बहुत से लोग अपनी झूठी तारीफ से खुश होकर अपना सब कुछ गंवा बैठते हैं और ये नहीं सोचते कि तारीफ करने वाले का मतलब क्या है। प्यारे बच्चों, एक मेमना किसी चश्मे पर पानी पी रहा था। इत्तेफाक से एक भेड़िया भी पानी पीने आ गया। मेमने को देखकर भेड़िया के मुंह में पानी भर आया और वो सोचने लगा, खाने से पहले इसके सर कोई इल्जाम भी लगाना चाहिए। गुस्से से बोला, नालायक, तूने सारा चश्मा गदला कर डाला। अब बता, तुझे क्या सजा दूं? हुजूर, आप तो ऊपर की तरफ खड़े हैं, भला गदला पानी आपकी तरफ किस तरह से जा सकता है? तेरी बात ठीक सही, मगर ये बता, पिछले साल तूने मुझे गालियां क्यों दी थी? पिछले साल? हाँ, पिछले साल। अब कैसा भोला बनता है? क्या पिछले साल तूने मुझे गालियां नहीं दी थी? क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? अब बता, तुझे क्या सजा दूं? मगर जनाब, पिछले साल तो मैं पैदा भी नहीं हुआ था, फिर भला गालियां कैसे दे सकता था? अगर तूने गालियां नहीं दी तो तेरे बाप ने दी होंगी। उसकी सजा तुझे जरूर मिलनी चाहिए। ये कहकर भेड़िया मेमने पे झपटा और उस बेचारे को टुकड़े टुकड़े करके खा गया। सच है, जिनके मन में खोट हो वो बदी के 100 बहाने ढूंढ लेते हैं। आज की पहेली, वो कौन सा फल है जिसके छिलके पर बीज होते हैं? पहेली दोबारा सुन लें। वो कौन सा फल है जिसके छिलके पर बीज होते हैं? जी तो प्यारे बच्चों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? अब जल्दी से कमेंट्स करके बताओ और मेरी पहेली का जवाब भी जरूर देना।
اچھا تو کل کے لیے شب بخیر.